But you know, there is a right way of working and there is a wrong way. For 2 years, I learned the technique of Sanyam here. They were the ambience. What a school gives you, school does not make you talent. Not gives you talent. Talent is you. A school gives you environment to flourish your own talent. No film school can give you talent. Remember that. Talent is you. Your passion to learn it, your passion to understand the subject, your passion to perform in competence with excellence. This school institutions can give you only an ambience, a good teacher to talk to, a good library to read, good technology to facilitate you. But then you come out as a professional talent. Jo aap 6 saal struggle mein, 7 saal industry mein lagate hain, wo 2 saal mein aap grasp kar lete hain. And my teacher was a great teacher, was called Ritvik Ghatak. He was my teacher, but he was a teacher of direction department, but he was vice principal. So I very smartly went close to him, because I was in drama and I wanted to understand then how you tell a story through movies, through cinema, through those cameras, through this technology. And I became his blue-eyed boy. Unko daru pine ka bahut maza aata tha. He was very alcoholic. But main unke saath raat ko, sham ko, daru ke adde tak jata tha. और कभी कभी मेरे पास 2 रुपए या 5 रुपए जो भी होते थे मैं वो देता था, उनका बिल देता था, खाना खिलाता था, उनको वहां पर छोड़ के आता था. जैसे एक पूरा सेवक होता है, शिष्य होता है, बहुत ओबीडियंट शिष्य में उन्हीं को बन गया. और उनकी हर नॉनसेंस, हर चीज मैंने सही, लेकिन मैंने बहुत कुछ सीखा. मुझे सीखना था इस बंदे से कि बंदा हिंदुस्तान का सबसे बड़ा फिल्म मेकर है और फ्लॉप है. ये कंटेम्पररी है सत्येंद्र का. और जब हमने उनकी फिल्में देखी ऋत्विक घटक की, तो हम लोग शौक खा गए कि वो कई फिल्में जो सत्येंद्र से भी बेटर थी. लेकिन फर्क इतना था कि सत्येंद्र जो थे वो एजुकेटेड, कंपोज्ड, प्रोफाउंड पर्सनालिटी थे. उनको मालूम था कि मैं किस गणित से मैं पिक्चर बना रहा हूँ और इसको कैसे मार्केट करना है, कैसे इंटरनेशनल लेवल पे जाना है, कैसे कम्युनिकेट करना है. Only this man does not know how to communicate. उनके सामने तो मिनिस्टर भी आ जाते थे, तो तुमको क्या करना है, फिल्म शूट में आके तुम जाओ लिखा दो कि तुम आए इधर. स्टूडियो किस लिए देखना है आपको? आपको मालूम है साउंड क्या होता है? आपको मालूम है फिल्म क्या होती है? तो ऐसे ऐसे बातें करते थे. बट ही वॉज जीनियस. इफ यू लुक एट हिज फिल्म टूडे इवन, एंड फॉर्चुनेटली द इंडियन सिनेमा हैज रिकॉग्नाइज ऋत्विक घटक as contemporary to Satyendra Ray, at times better than Satyendra Ray at times with few films. So I happened to be his student. So I had found a guru, I had found a mentor. So more than institute, that mentor worked for me. Because he said anything, he didn't have any connection. But what are you saying about cinema? Sound ko kaise use karte hain? Kuch bhi cheez samne na ho, tab bhi scene bana dena. प्रोडक्शन की एक भी फैसिलिटीज नहीं है. ही यूज टू क्रिएट ए सीन विदाउट एक्टर्स. कैन यू बीट दिस? देयर इज अ सीन वेयर द राम किल्स अ श्याम. राम इज नॉट देयर. ही विल क्रिएट अ सीन, ही विल शूट अ सीन, ही विल टेल यू हाउ टू शूट अ सीन व्हेन स्टार डज नॉट अपीयर. स्टार इज नॉट इन द सीन एंड यू आर शूटिंग अ सीन. ही वुड अपीयर, ही वुड टेल यू टू शूट अ सीन व्हेन द प्रोड्यूसर डज नॉट हैव मनी एंड यू हैव टू क्रिएट अ टेम्पल. What he would do, he would take this light ke bamboos lenge, wo rods lenge, shadow play karke diwar pe shadow play karke director ko rakh denge, sound lagega piche temple. So he says, he used to say ki art mein sabse important cheez hai, you should not have facilities. You should be in crisis, and then you create an excellent. When you create a thing with excellence, that's called art. And you will see that you have created something out of pressure, out of
nothing available to you. आपने बहुत सी फिल्मों की कहानी सुनी होंगी, जैसे क्वीन फिल्म की कहानी सुनी, अभी रिसेंट सुनी होगी कि वो वहां गए शूटिंग करने के लिए, दो दिन तक फाइनेंसर ने पैसा ही नहीं भेजा, वो लोग बेचारे बड़ा पाव खा के ही वहां वेट करते रहे कि पता नहीं पिक्चर बनेगी नहीं बनेगी, शायद वापस जाना पड़ेगा, वापस बुलाने के लिए भी टिकटें भेज दी गई, लेकिन फिर किसी ने पैसा भेज दिया, तो कितनी मुश्किल से उन्होंने क्वीन फिल्म बनाई। और बहुत सी फिल्मों का एग्जाम्पल है जो कि जिनके पास कुछ भी सोर्स नहीं था, दे हैव मेड फिल्म्स। द पीपल विद रिचेस कैन मेक रिच फिल्म बट वेल्दी फिल्म बट नॉट ग्रेट फिल्म्स। सो रिमेंबर वन थिंग, क्राइसिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन योर लाइफ एंड हाउ टू फेस क्राइसिस शुड बी योर स्किल विद हैप्पीनेस। आई टॉक टू माई स्टूडेंट समटाइम, आई फील कि उनको मैं बताता हूं हाइजेनिक सिचुएशन, नो इकोसिस्टम, है ना, एंड हार्ड वर्क का मतलब कि मैं बहुत घंटे काम करता हूं, 14 घंटे काम करता हूं, नो। हार्ड वर्क का मतलब होता है व्हेन यू गो थ्रू ऑल द ऑड्स हु आर स्टॉपिंग यू नॉट टू डू दिस थिंग, इंक्लूडिंग यू, यू आर नॉट लाइकिंग ए थिंग, यू डोंट वॉन्ट टू डू दिस थिंग एंड यू आर डूइंग द थिंग, समथिंग हैज बीन थ्रस्टेड ऑन यू, you are not liking it and you are crying, why I am doing this, the pain inside, there is no facilities, there is lot of oppositions, humiliations, it will not happen, you can't do that, and you work that time, when you work with the pain and you come out with the result, then you say, oh God, I worked very hard to get this, that's called a hard work. It's not a vague word. Hard work doesn't mean long hours. Intelligence. And nothing available. But your power inside, your inner power to achieve that excellence, in whatever the circumstances, even I am not liking it. These people don't say, well, I can't do it. Or I don't like it. Ye do world to unke life mein hote hi nahi hai. Many situations have come to me in making, whether it was in dealing with stars or with the producers or with myself. Many situations come ki, chhod do yaar isko. I can't do it. I don't like it. This is not my way to work. Ye maine teen line kabhi zindagi mein kahi nahi. All my 45 years, I never said that. And you know one thing, all my films, I mean, I shot, there was not one single day. Har producer jab film shoot karta hai, उसके कुछ ना कुछ दिनों में शूटिंग कैंसिल होती है, कभी बारिश की वजह से, कभी स्टार की वजह से, कभी उसकी वजह से, कभी उसकी वजह से। मैंने अपनी 18-19 फिल्में बनाई हैं, उस फिल्मों में एक दिन भी मैंने अपनी शूटिंग कैंसिल नहीं की, शूटिंग की। स्टार आया या नहीं आया, शूटिंग तो होगी, वो एक्टर आए या नहीं आए, शूटिंग तो होगी, प्रोड्यूसर ने वो लेके आना था टेबल लैंप या एक चीज लानी थी या जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी कि साहब वो कोर्ट का सीन है और कोर्ट का वो गॉन नहीं है, ये इंपॉर्टेंट चीज है, शूटिंग तो होगी। और प्रोडक्शन वाले हैरान होते थे कि मैं कैसे शूटिंग करता हूँ। शुरू में टाइटल्स आते हैं, वो गाना पिक्चर सेंसर में 7 दिन रह गए थे, यानी कि 7 दिन में सेंसर होनी चाहिए क्योंकि रिलीज डेट भी फिक्स हो गई, और हमने कहा कि वो सेट लगाते हैं, उस सेट के ऊपर वो लड़की डांस करती है, कुछ डांसर होंगे और उसके ऊपर टाइटल चलेंगे। और मैंने अपने प्रोडक्शन में कहा कि सेट लगाओ, प्रोडक्शन वाले आए सब कहने लगे, वो रात को 12 बजे वो जो प्रोडक्शन वाले थे ख़त्म करके अपना सामान उठा कर चले गए। नेक्स्ट डे मॉर्निंग हम 7 बजे पहुंचे, मैंने बोला चलो यूनिट को बुला लो, मेरे प्रोडक्शन वाले कहते सर सेट रेडी नहीं हो सकता, हमारा आर्ट डायरेक्टर चिल्ला रहा है, सुभाजियों को क्या हो गया है, उनको बोलो पोस्टपोन करो रिलीज, पोस्टपोन करो सेंसर, ये पिक्चर नहीं रिलीज हो सकती, ये गाना अगर करना है, सरोज ने गाना कंपोज किया है एक हॉल में, एक भी कर ली और सेट भी बना दिया, रैग्स के साथ, क्रैब के साथ, वो गाना का आज यूट्यूब में जाकर देख लीजिए, नायक नहीं खलनायक हूं मैं, जुल्मी बड़ा दुखदायक हूं मैं, वो लड़की गाती है, इसे कहां से लाते हो यार तुम, ताली तो।
मेरे वाला इमेजिनेशन नहीं, जब पेंट ढीली होती है तो इमेजिनेशन आ ही जाती है, बहुत हालत खराब थी. सो दीज आर द थिंग्स यू नो, दीज आर थिंग्स विच यू हैव टू इवॉल्व योर सेल्फ. सुनाया था उनको एक्टिंग की, एक्टिंग में मुझे मजा नहीं आया, मुझे लगा यार क्या हो रहा है. मैं बॉम्बे आया, यू डू व्हाट यू वांट, सीधा डांट दिया. नहीं लिखा नहीं, कॉस्ट्यूम आपके नहीं, मेकअप आपका नहीं, कैमरा आपका नहीं, तो आपका क्या है? मैं स्टार हूं, एनी आर्टिस्ट को फॉर दैट, दैट इज व्हाई वो मंदिर बहुत जाते हैं. सब चीज भगवान पे है, इंसान पे तो कुछ है नहीं. सिर्फ इतना है कि मैं डायलॉग आपने बोल दिया, मैं उसको सिंसियरली झूठ बोल सकता हूँ. अब बोले यार झूठ बोल के दिखाओ कि मैं बहुत आपकी इज्जत करता हूँ, तो आप झूठ बोलते हैं. मैं सर आपकी बहुत इज्जत करता हूँ. उसके बाद पैसे लाना यार. अंदर पेंटिंग्स भी हैं, उसके अंदर क्लासिकल रूट्स भी हैं, सब जिसे मिल मिला के ये जाके इसका नाम बना है सिनेमा, सिने की माँ. तो मुझे मजा नहीं आया, मैं अपनी कहानियां इतने दोस्तों को सुनाने लगा. दोस्त ने एक प्रोड्यूसर को सुना दी, प्रोड्यूसर ने मेरे से कहानी मांगी, मैंने कहानी भेज दी, पैसे मिल गए, पैसों की जरूरत थी. मुझे लगा यार मैं कहानी अच्छी लिख रहा हूँ. फिर एक दूसरे प्रोड्यूसर ने मांगी, विद इन वन ईयर आई सॉ मैं एक्टिंग के लिए कुछ. सो मैंने कहा यार मैं कहानी फिल्में खान दोस्त थी, एक मगला डाकू थी, एक आखिरी का डाकू थी, ऐसी कुछ फिल्में थी, लेकिन जो फिल्में मैंने सुनाई थी वो फिल्में कभी वैसी बनी नहीं, वो कुछ दूसरे ही दरवाजे से बनी. ऐसा लग रहा था कि अंग्रेज पंजाबी बोल रहा है. ऐसी होती है कहानियां बड़ी खूबसूरत होती है, लेकिन हम उसकी लैंग्वेज ही चेंज कर देते हैं फिल्म में. अनंत सिन्हा हमारे इंस्टीट्यूट के मेरे एक साल जूनियर थे, मेरे दोस्त थे. फिर हम स्ट्रगल के दोस्त बन गए, बहुत से दोस्त थे. असलानी था, पेंटर था, जया थी, शबाना थी, हम लोग ग्रुप में थे. नसीब बाद में आया थोड़ा. तो गरीबी के गुरबत के दोस्त होते हैं, जैसे स्ट्रगलर बोलते हैं हम लोग. हम भी थे, शत्रुघ्न भी थे. शत्रुघ्न का एक पिक्चर के अंदर एक शॉट जो है लोगों को बहुत पसंद आया, ताली वाली पड़ गई. जब ताली पड़ गई तो उसके बाद थोड़े से प्रोड्यूसर आने शुरू हो गए. फिर उन सबने वही सीन लिखना शुरू कर दिया कि शत्रुघ्न को ताली कैसे मिले. तो उन्होंने सीन लिखे, उसको हर बार ताली मिलने लगी. और शत्रुघ्न सिन्हा को बिलीव होने लगा कि मैं आता हूं तो ताली पड़ती है. मैंने बोला नहीं भाई, उसने लिखा ऐसा है, इतने पे ताली पड़े. टॉम जेरी भी ताली पड़ती है. मेरी बेटी का छोटा बेटा है, वो जब भी मेरे साथ जाता है घूमने के लिए तो जो जितने कार्टून्स के जितने फेसेस हैं वो ऐसे देखता है कि आप लोग सलमान खान को क्या देखते होंगे. तो वो जो बिकॉज उसके जो कैरेक्टर्स हैं वो कार्टून में देख चुका है कि उसने कितना ब्रेवरी से काम किया, कैसे वो क्राइसिस से निकला वो कैरेक्टर्स कार्टून का. तो वो आस्ते आस्ते वो फेस बच्चे के दिमाग में इतना बड़ा बन जाता है कि भगवान की तरह कि ही इज गॉड, ही सेव्ड सो मेनी चिल्ड्रन, वो गॉड, दिस इज द फेस. तो अगर कार्टून के लिए बच्चा स्टार समझ सकता है तो हम भी तो उसको स्टार समझ सकते हैं. देखिए दोस्त थे तो मैंने उनके लिए, मुझे लगा मेरे लिए भी कहानी लिखो यार. स्ट्रगल कर रहा था मैं बोला कहानी लिखता हूँ. मैंने उनको कहानी सुनाई कालीचरण, ये कालीचरण की कहानी. तो जब मैंने सुनाई तो उस वक्त उनका स्टेटस मेरे से थोड़ा ऊपर हो गया था. मैं जरा नीचे वाली सीढ़ी में था, वो थोड़ा ऊपर की सीढ़ी में थे. तो नेचुरली उनको हुआ कि अच्छा सुनाओ, सुनी.